Hello students, today I am here to tell you about something which is in your syllabus computer science IP class 12th, also in class 11th also. That means you can revise. Topic is databases. You have learned MySQL, software, some part of SQL and commands. But before beginning, I want to tell you something about databases. That means how we can store data, why we are using databases, what are the use of databases, when you need database, and there are different ways that you can store databases. So topic is very important. As you know that for development of software, that means you need there are two things. First is front end, second is back end, and back end is you can create with the help of database or with the help of some SQL softwares, MySQL or you can say other databases softwares like Oracle, etc. So topic is very easy, databases, and you have some idea about in your class 11th also. That is very beneficial for CS and IPL student. So student, you know database. Before starting database, I want to tell you about what is data. That means data is a raw fact and figure. Anything in the form of raw fact and figure, that is, we can say that is the data. So, jo data hai, wo humara, jo database ka jo sabse important part hai. Actually, pure computer system ka, jo basic part hai, base isko kehte hai, we can say that is the data. Each and everything in form of data. हम जो भी computer science में या computer field में जो लोग entry करते हैं वो सारा का सारा material जो है आपका data है. So उसको हम लोग कैसे insert कर रहे हैं, कैसे update कर रहे हैं, कैसे use में ला रहे हैं, manage कर रहे हैं, retrieve कर रहे हैं, वो सारी information आपको इसी concept से database के concept में जो ये है topic, इसी topic से related सारा concept आपको आगे topic by topic यहाँ हम लोग discuss करेंगे. सो सबसे पहला जो टॉपिक था आपका डेटा, रॉ फैक्ट एंड फिगर. आप समझ रहे होंगे कोई भी नंबर हो गया, कोई डिजिट हो गई, कोई स्पेशल कैरेक्टर्स हो गया, उनसे मिलकर के जो चीज़ हम लोग बना सकते हैं, दे ऑल आर द डेटा. दैट इज एग्जांपल इज नेम, एनी रोल नंबर, एनी सिटीज, योर बुक नेम, पाइथन, मोबाइल, लैपटॉप, एक्सेट्रा. दे ऑल आर द इन द फॉर्म ऑफ डेटा. यू हैव बैंक अकाउंट नंबर्स, पैन नंबर, आधार कार्ड, एक्सेट्रा. दे ऑल आर द फॉर्म ऑफ डेटा. So we have data, now our responsibility is to manage database. Before database we should have data. So here topic is database. Database system is basically a computer based record keeping system. Actually student, यहाँ ये बताना जरूरी है कि ऐसा नहीं है कि आप जो record keeping है वो computer में ही होती थी. पहले आपने देखा वो फाइलों का system होता था जिसको हम लोग कहते हैं manual system. तो जो मैनुअल सिस्टम था उसमें बहुत सारी परेशानियाँ आती थी, बैकड्रॉ थे, प्रॉब्लम क्रिएट होती थी. इसके लिए क्या हुआ कि कंप्यूटराइज सिस्टम जनरेट हुआ, कंप्यूटराइज सिस्टम बनाया गया. वो जो कंप्यूटराइज सिस्टम बना जिसके अंदर हम लोग डेटा को स्टोर करते हैं, वो जो डेटा स्टोर करने का जो प्लेस बना वो हमारा एक तरह से आप कह सकते हैं कि दे आर द डेटा बेसिस. सो डेफिनेशन इज वेरी क्लियर. अ डेटा बेस सिस्टम इज ए बेसिकली ए कंप्यूटर बेस्ड रिकॉर्ड के सिस्टम, नथिंग एल्स. हियर वी आर स्टोरिंग डेटा, records, files, videos, etc. anything you can say in the form of data. That means record keeping system based on computer. This is the database. Second, the collection of data usually referred as the database contain information about one particular enterprise, organization, any जिसको हम कहते हैं कोई संस्था हो, स्कूल हो, किसी का भी डेटा आप क्रिएट कर सकते हैं. उसके बाद जो बनाएगा इसका एक सॉफ्टवेयर बन गया जिसको हम लोग कहते हैं डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम. इट इज ए DBMS, डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम. अ सिस्टम विद द हेल्प ऑफ दैट सिस्टम वी कैन मैनेज डेटाबेस. दिस इज द डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम. ओके, डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम इज ए सिस्टम. सिस्टम मीन्स यहाँ पे सिस्टम का कहने का मतलब है एक सॉफ्टवेयर जिस सॉफ्टवेयर को कंप्यूटराइज फॉर्मेट में हम लोग बनाते हैं और उसको हम लोग यूज करेंगे. दैट इज द DBMS. DBMS and other one is a RDBMS, Relational Database Management System. Here you have three four concept: data, database, DBMS and RDBMS.
आगे हम इसके बारे में एक एक करके डिस्कस करेंगे। नाउ एडवांटेज ऑफ डेटाबेस। अब जो डेटाबेस सिस्टम बन गया है इसके फायदे क्या है भाई? कोई चीज़ बन रही है तो निश्चित सी बात है कि उसके बेनिफिट्स होंगे, उसके एडवांटेज होंगे, डिसएडवांटेज भी होंगे। ऐसा नहीं कि कोई चीज़ जिसका एडवांटेज होगा डिसएडवांटेज नहीं होगा। और यहाँ भी डेटाबेस में भी आपको किसी भी सॉफ्टवेयर को यूज करते समय आपको एडवांटेज भी मिलेंगे और उसके डिसएडवांटेज भी। तो यहाँ पर डेटाबेस जो सिस्टम है उसके क्या फ़ायदे हैं? तो कुछ ऐसे फ़ायदे हैं जिसको हम लोग एडवांटेज कहते हैं, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। और वो ऐसा है कि जो मैनुअल में पॉसिबिलिटी नहीं होती थी, इसीलिए डेटाबेस को कंप्यूटराइज बनाया गया, ये सारे फीचर उसके अंदर दिए गए। तो फर्स्ट, रिड्यूस डेटा रिडंडेंसी। यहाँ डेटा रिडंडेंसी दैट मींस डेटा डुप्लीकेशन टू ए लार्ज एक्सटेंस, दैट मींस इन डेटाबेस सिस्टम वी कैन अवॉइड डेटा डुप्लीकेशन। हम लोग डेटा को डुप्लीकेट होने से यहाँ पे बचा सकते हैं। यानी अगर किसी स्कूल का रोल नंबर हम लोग एंटर कर रहे हैं, तो अब बोर्ड के रोल नंबर में तो क्या होगा कि भाई जो रोल नंबर आएंगे उसमें एक सेंटर पे एक ही दो बच्चों का एक रोल नंबर तो जनरेट नहीं हो सकता, तो उसको कैसे अवॉइड करेंगे? तो चाहे CBSE हो, चाहे कोई एग्जामिनेशन और कोई ऑर्गेनाइजेशन कर रहा हो, या हम अपने स्कूल में भी UBI की फीस वगैरह में आपने देखा होगा, उसमें भी हम लोग डेटा आपको यूनिक ID नंबर देते हैं। तो जो यूनिक ID नंबर हम लोग आपको दे रहे हैं, उस यूनिक ID नंबर में आपने देखा होगा डुप्लीकेशन नहीं है। यानी ईच एंड एवरी स्टूडेंट हैविंग यूनिक ID। आधार कार्ड में आपने देखा यूनिक नंबर है, यानी किसी का डुप्लीकेट नहीं हो रहा है। ये कैसे पॉसिबल है? ये पॉसिबिलिटी आपके इसी डेटाबेस के हेल्प से है। ये सॉफ्टवेयर आपको ऐसी जगह ले जा करके आपको हेल्प करेगा जिसमें आप डेटा जब भी आपको डेटा एक ही रोल नंबर दो बार अगर एंटर करेंगे आपको बाहर कर देगा, वो कहेगा सॉरी, या जो भी उसको मैसेज आपने दिया होगा प्रोग्रामर के थ्रू वो आपको जनरेट करेगा। सो यहाँ डेटा रिडंडेंसी फर्स्ट इज एडवांटेज। सेकंड, कंट्रोल डेटा इनकंसिस्टेंट टू ए लार्ज एक्सटेंट फैसिलिटी शेयरिंग ऑफ डेटा। जब आपको डाटा आप शेयर करते हैं लार्ज एक्सटेंट में, तो उसकी एक अपनी लिमिटेशंस होती है। उस लिमिटेशन के एक्सटेंशन में वो डाटा आप उसको आसानी से शेयर कर सकते हैं और किसी डेटा आप रिसीव भी कर सकते हैं। थर्ड इज इन्फोर्स स्टैंडर्ड्स। कुछ पैरामीटर्स हैं, स्टैंडर्ड्स हैं, जिसके बेस पर आप डेटाबेस को आगे कंटिन्यू कर सकते हैं। थर्ड वन इज सेंट्रलाइज डेटाबेस कैन इंश्योर डेटा सिक्योरिटी। सबसे बड़ा फीचर जो होता है भाई किसी भी सॉफ्टवेयर के लिए, वो होता है डेटा सिक्योरिटी। सिक्योरिटी अगर नहीं होगी तो डेटा जो भी बना है वो बहुत ज़्यादा सक्सेस नहीं माना जाएगा। आपको भी आप चीज़ लेते हैं तो आप चाहते हैं कि सबसे पहले सिक्योर हो। तो यहाँ पे जो डेटाबेस सिस्टम होगा वो आपको पासवर्ड और यूजर नेम पासवर्ड के थ्रू आपको सिक्योरिटी प्रोवाइड करता है कि अगर आप चाहते हैं कि आपका सॉफ्टवेयर को यूज ना करे तो वो दूसरा को यूज नहीं कर सकता है। और एक जगह सेंट्रलाइज डेटाबेस से कंट्रोल हो सकता है, जैसे बैंक क्या है, एक जगह से सारा मॉनिटरिंग हो रही है और एक ही जगह डेटा आपका जाके बैंक में पैसा सेव हो रहा है। आप ट्रांजेक्शन करते हैं तो आप कहीं भी पैसा निकालिए और उसका आपका डिटेल आपके पास आ जाता है और वो मेन सिस्टम में वो स्टोर हो जाता है। इंटीग्रिटी कैन बी मेंटेन थ्रू डेटाबेसिस। यहाँ पे इंटीग्रिटी भी जो डेटा आ रहा है वो एक्यूरेट डेटा आ रहा है, तो इंटीग्रिटी यहाँ मेंटेनेंस इंपॉर्टेंट एडवांटेज ऑफ डेटाबेस सिस्टम। एंड फाइनली शेयरिंग। शेयरिंग इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, दैट मीन्स यू कैन शेयर लार्ज अमाउंट ऑफ डेटा विद द हेल्प ऑफ डेटाबेस। यानी एक डेटाबेस आपने बनाया और नेक्स्ट कोई भी उसको ईजिली आसानी से यूज कर सकता है, आप उसको शेयर कर सकता है, आने वाले दिनों के लिए आप स्टोर कर सकते हैं। तो दिस इज द बिग फीचर ऑफ डेटाबेस एंड मैनी मोर फीचर्स आर ऑल्सो, यू कैन रेफर योर बुक ऑल्सो। सो नेक्स्ट, रिलेशनल डेटा मॉडल। एक्चुअली वी हैव डिफरेंट मॉडल्स फॉर स्टोरिंग डेटाबेस, रिलेशनल डेटा मॉडल एंड हायरार्की डेटा मॉडल, नेटवर्क डेटा मॉडल। लेकिन जो आपके कोर्स में है वो रिलेशनल डेटा मॉडल ही है। तो यहाँ पे जो डेटा हमारा है वो रिलेशन फॉर्मेट में कैसे स्टोर हो रहा है वो हम लोग रिलेशनल डेटा मॉडल में डिस्क्राइब कर रहे हैं और इसको हम लोग रिलेशनल डेटा मॉडल के नाम से जानते हैं। अ डेटा मॉडल रेफर्स टू अ सेट ऑफ कॉन्सेप्ट टू डिस्क्राइब द स्ट्रक्चर ऑफ डेटाबेस एंड सर्टेन कॉन्स्टेंट्स रिस्ट्रिक्शन। कॉन्स्टेंट्स मतलब यहाँ पे रूल्स हैं, दे आर द रिस्ट्रिक्शन दैट डेटाबेस शुड ओबे। उनको उसको फॉलो करना है, जो रूल्स यहाँ पे हम लोग लगाएंगे रिलेशनल डेटाबेस में। एक्चुअली जो डेटा है वो क्या है, वो रिलेशंस के फॉर्मेट में है, तो जो रिलेशन है वो एक दूसरे से इंटरकनेक्टेड है, यानी जो कॉलम्स हैं एक दूसरे से कनेक्टेड है। तो यहाँ पे ये जो डेटा मॉडल बन गया उसको हम लोग कहेंगे रिलेशनल डेटा मॉडल। नेक्स्ट इज द रिलेशनल डेटा मॉडल, द डेटा इज ऑर्गेनाइज इनटू टेबल्स। और ये बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, टेबल्स सबको आपको पता ही है। तो यहाँ पे जो डेटा मॉडल है ये टोटल बेस्ड ऑन टेबल होगा। टेबल का क्या होता है आपको पता है, टेबल इज ए कलेक्शन ऑफ रो एंड कॉलम। किसी भी टेबल में आप लोग टेबल अपनी बनाते हैं, बचपन में भी पढ़ा होगा,
246 के टेबल, उसमें भी आपने रो एंड कॉलम खींचे हैं, वो यहाँ पे भी इस तरह से कुछ फॉर्मेट यहाँ बनता है और वो फॉर्मेट हम लोग कहते हैं टेबल। सो रिलेशनल डेटा बेस मॉडल इज टोटली बेस्ड ऑन द टेबल, अ टेबल इज ए रो कॉम्बिनेशन ऑफ रो एंड कॉलम एंड ऑल्सो टेबल्स आर कॉल्ड रिलेशन। इन स्टैंडर्ड वे इन रिलेशनल डेटा मॉडल वी कैन शेयर टेबल्स आर द रिलेशन, सो डोंट कन्फ्यूज, टेबल इज ऑल्सो रिलेशन, रिलेशन इज ए कॉम्बिनेशन ऑफ रो एंड कॉलम। ओके, नाउ सम टर्मोलॉजी इन डेटाबेसिस, वी हैव सम टर्मोलॉजी वट दैट विल वी कैन यूज इन सर्ट समटाइम्स इन डेटाबेसिस। रिलेशन अभी आपको बताया, टेबल स्टोर इन डेटा कंटेनिंग रो एंड कॉलम, क्लियर है? रिलेशन कहा जाएगा इसको आरडीएमएस के फॉर्मेट में। नाउ इज द डोमेन, डोमेन इज ए पूल सेट ऑफ वैल्यू फ्रॉम विच द एक्चुअल वैल्यू अपीयर्स इन ए पर्टिकुलर रो एंड कॉलम। जो एक्चुअल जो वैल्यू है, जो कॉलम के अंदर वैल्यू हम लोग रो एंड कॉलम में जो वैल्यू इंसर्ट करा रहे हैं वो हमारा हो गया डोमेन। नेक्स्ट इज टपल, टपल इज ए रो ऑफ ए रिलेशन, यानी किसी टेबल का जो रो है उसको हम लोग कहते हैं टपल। दिस इज द अल्टरनेटिव नेम, यू कैन से स्टैंडर्ड नेम, डेटाबेस में ये टर्म्स यूज होंगे। जनरल में आप लोग क्या कहते हो, रो है, ये रो है, बट इन डेटाबेस यू कैन से दिस इज द टपल। तो रो ऑफ ए टेबल इज ए कॉल्ड टपल एंड कॉलम ऑफ ए रिलेशन, कॉलम इज ए टेबल इज कॉल्ड एट्रीब्यूट, हियर एट्रीब्यूट इज ऑल्सो कॉल्ड फील्ड। टेबल इज टपल इज कॉल्ड, टपल इज कॉल्ड रिलेशन, टपल इज कॉल्ड रिलेशन ऑफ रो, एट्रीब्यूट इज कॉलम ऑफ रिलेशन, और वी कैन से इट्स अ फील्ड। ना कार्डिनलिटी, कार्डिनलिटी नंबर ऑफ रो, एक टेबल के अंदर कितने रो हैं, कितने टपल्स हैं। अगेन आई एम रिपीटिंग, रो इज ऑल्सो टपल, एक टेबल के अंदर कितने रो हैं, दैट इज कार्डिनलिटी। एक क्वेश्चन एक बन जाता है इससे, और ये पूछता है कि व्हाट इज डिग्री, व्हाट इज कार्डिनलिटी, व्हाट इज टपल, व्हाट इज एट्रीब्यूट, व्हाट इज डोमेन नेम। सो जो कार्डिनलिटी है नंबर ऑफ रो हो गया, डिग्री है नंबर ऑफ कॉलम, एट्रीब्यूट में कितने कॉलम है टेबल के अंदर, वो आपका क्या बन गया, वो रिलेशन हो गया, वो आपका डिग्री हो गया। नेक्स्ट इज डिफरेंट कीज इन डेटाबेस, वी हैव सम कीज, कीज मीन्स कॉन्स्टेंट्स, कॉन्स्टेंट्स आर द रूल्स विच आर डायरेक्टली और इनडायरेक्टली एप्लीकेबल इन डेटाबेसिस। तो कुछ यहाँ पे कीज हैं जो हम लोग डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम में यूज करते हैं, तो वो आपका पहला है आपका प्राइमरी की। देखिए पहले कीज के नाम दाग लेते हैं, प्राइमरी की है, कैंडिडेट की है, अल्टरनेट की है, फॉरेन की है, जनरली इन्हीं में यूज हो जाता है। बाकी और भी कीज आपके पास हैं, जैसे अभी आगे डिस्कस करेंगे इसमें, जैसे नॉट नल है, कॉन्स्टेंट्स हैं, डिफॉल्ट है, चेक है, डिफरेंट और आपके कॉन्स्टेंट्स हैं, उसको भी हम आगे देखेंगे और अप्लाई करेंगे इसमें। सो फिलहाल अभी आपको सिर्फ इन चार कीज के बारे में मैं बता रहा हूँ। प्राइमरी की है, सेट ऑफ वन और मोर एट्रीब्यूट दैट कैन यूनिकली आइडेंटिफाई टपल विद द रिलेशन। प्राइमरी की जो होता है, सेट ऑफ वन एट्रीब्यूट, एक से ज़्यादा एट्रीब्यूट यानी कॉलम्स को हम लोग प्राइमरी की बना सकते हैं, किसके अंदर, रिलेशन के अंदर। ओके, सो जो प्राइमरी की बनाने का फायदा सबसे बड़ा क्या है कि डेटा डुप्लीकेशन जो होगा इसी से अवॉइड होता है। तो जो डेटाबेस को क्रिएट कर रहा है वो प्राइमरी की लगाएगा, सो जब हम यूज करते हैं हमें नहीं पता चलता, लेकिन उसमें प्राइमरी की लगी होती है, तभी डेटा डुप्लीकेशन को हम लोग रोकते हैं। यहाँ कहने का मतलब प्राइमरी की वो हो गया जो डेटा डुप्लीकेशन को अवॉइड करेगा। सी द डेफिनेशन, अ सेट ऑफ वन और मोर एट्रीब्यूट दैट कैन यूनिकली आइडेंटिफाई टपल विद इन ए रिलेशन। कैंडिडेट की, ऑल एट्रीब्यूट्स कॉम्बिनेशन इनसाइड अ रिलेशन दैट कैन सर्व अ प्राइमरी की आर कैंडिडेट की एज दीज आर कैंडिडेट फॉर प्राइमरी की। अब कैंडिडेट क्या होगा, एक छोटा सा एग्जाम्पल हम लोग लेते हैं कि जैसे इलेक्शन में सभी चाह रहे हैं हम प्राइमरी की बन जाएं, यानी सभी चाह रहे हैं कि वो इलेक्शन जीत जाएं, सभी एमपी एमएलए बनने के लिए प्रयास करते हैं, तो दे ऑल आर द कैंडिडेट। यहाँ पे वो कॉलम्स जो प्राइमरी की बनने की कैपेबिलिटी रखते हैं, दे ऑल आर द कैंडिडेट की, जो प्राइमरी की बनने की कैपेबिलिटी में सारे फुलफिल कंडीशन को पूरा कर रहे हैं, बट दे आर नॉट प्राइमरी की, बट दे कैन बिकम अ प्राइमरी की इन फ्यूचर, सो दे ऑल आर द कैंडिडेट की। अल्टरनेट की, कैंडिडेट की दैट इज नॉट प्राइमरी की इस कॉल्ड अल्टरनेट। अब बहुत सारे कैंडिडेट थे, उनमें से दो आपने प्राइमरी की बना दी, बाकी जो बच्चे होंगे जो बन सकते हैं वो अल्टरनेट की होंगे। ऐसे एग्जांपल समझिए कि दो बच्चों को आपने मॉनिटर बना दिया, फर्स्ट एंड सेकंड, दो पीछे और आपने सीरियल में लगा रखे हैं, वो जो मॉनिटर नहीं बन सके, बट दे हैव कैपेबिलिटी टू बिकम अ मॉनिटर। यहाँ पे वो कॉलम्स जो प्राइमरी की बनने की कैपेबिलिटी रखते हैं, अब वो बच गए हैं, कैंडिडेट थे, तो वो सारे के सारे अल्टरनेट होंगे, यानी जब जरूरत पड़ेगी आप उसको अल्टरनेट की बना सकते हैं। फॉरेन की,
non key attributes whose values are derived from the primary key of some other table. That is important thing, some other table is known as primary key of current table. ये कॉन्सेप्ट ऐसा है कि फॉरेन की तब लगती है जब यहाँ पे दो टेबल का कॉन्सेप्ट हो, एक टेबल का प्राइमरी की जब दूसरी टेबल में यूज होता है वो कॉलम, तो वहाँ पे वो फॉरेन की जैसा बिहेव करता है. तो हम लोग क्या करते हैं उसमें फॉरेन की रेफरेंस यहाँ यूज होगा, यानी प्राइमरी की कंपलसरी है वो फर्स्ट टेबल में हो, तभी सेकेंड टेबल में जाकर के वो क्या बनता है फॉरेन की. तो ऐसा एग्जाम्पल है कि जैसे आप फॉरनर कोई जा रहा है, फॉरेन में जा रहा है, तो वहाँ पे उसको हम लोग क्या कहते हैं फॉरनर है. तो वो फॉरनर मीन्स वो वहाँ पे रेजिडेंशियल, उसको बाकी सारी सुविधा उसको मिल रही है वहाँ, तो उसके अकॉर्डिंग वो फॉरनर कहा जा रहा है. हमारे यहाँ कोई आ रहा है तो हम कहेंगे दे आर द फॉरनर्स. ऐसे ही वो की जो कहीं दूसरे टेबल से आकर के प्राइमरी की थी, वो दूसरे टेबल से आकर के यहाँ यूज हो रही है, दे ऑल आर द फॉरन की. सो प्राइमरी की, कैंडिडेट की, अल्टरनेट की एंड फॉरन की. आई थिंक यू कैन नॉट फॉरगेट ऑल कीज एंड देयर डेफिनेशंस. बहुत इंपॉर्टेंट है, बार बार इसको आप रिवाइज करिए. ओके, नेक्स्ट इसके बाद क्या डेटाबेस को, अब जो पूरा डेटाबेस है उसको हम करेंगे किसमें, तो वो हम लोग उसके लिए एक सॉफ्टवेयर आप यूज करेंगे MySQL सॉफ्टवेयर. आप अल्टरनेटिव और भी कोई सॉफ्टवेयर यूज करना चाहते हैं कर सकते हैं, बट वी हैव प्रेस्क्राइब्ड, बट इन कंप्यूटर साइंस सिलेबस IP सिलेबस दे हैव प्रेस्क्राइब्ड अस फॉर MySQL. MySQL के बहुत सारे वर्जन आ गए हैं, तो SQL उसके अंदर MySQL सॉफ्टवेयर के अंदर SQL है, स्ट्रक्चर्ड क्वेरी लैंग्वेज, जो सेट ऑफ कमांड्स है, इट इज़ अ सेट ऑफ कमांड्स दैट इनेबल यू टू ऑपरेट ऑन रिलेशनल डेटाबेस. उसमें बहुत सारे कमांड्स हैं, कैटेगरीज हैं, उस कमांड और कैटेगरी को यूज करके आप क्या कर सकते हैं, SQL के कमांड्स को यूज करके MySQL सॉफ्टवेयर में आप उसको यूज करेंगे. नाउ सिंस SQL इज ए मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट ऑफ MySQL, विदाउट SQL MySQL इज नॉट पॉसिबल. सो इन विद द हेल्प ऑफ SQL यू कैन make many changes, you can handle, you can operate, access and whatever you want you can do with the help of SQL. So here I want to clear you, software is MySQL and the part is in MySQL you have part of SQL. SQL provide many different type of command used for different purpose. Jaisa use hoga waise iske according aapke commands aayenge. Jaisa DDL hai, data definition language, data manipulation language, DML, TCL ट्रांजेक्शन कंट्रोल लैंग्वेज, DCL डाटा कंट्रोल लैंग्वेज है. तो इसको हम आगे इसके बारे में हम देखेंगे आपको, ये छोटा सा डिस्कशन था. उसके बाद SQL यूज फॉर एक्सेसिंग हैंडलिंग मैनेजिंग डेटा एंड डेटाबेस, ये इंपॉर्टेंट है. हम SQL का यूज क्या है, जो कंप्यूटराइज सॉफ्टवेयर हम लोग यूज करेंगे उसमें एक्सेस करने के लिए, हैंडल करने के लिए, मैनेज करने के लिए, किसको, डेटा को. सो SQL इज यूज फॉर एक्सेसिंग हैंडलिंग मैनेजिंग डेटा इन ए डेटाबेस. सो दिस इज द summary of your data, databases, DBMS, RDBMS, terminology and something about SQL. You can revise and you can note down your copy. And tomorrow I will start SQL commands. Thank you and very nice. Thank you very much.